हेलो अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी ज़िंदगियों में इसी तरह खैर खैरियत और हंसता आबाद रखे। वीवर्स, आज हम आपको सैर की बजाय एक किचन की सैर करवाएंगे और आपके साथ एक ज़बरदस्त रेसिपी शेयर करेंगे। इंशाल्लाह आपको सैर के साथ साथ हमारे किचन भी आपको रेसिपी से भी आपको इंशाल्लाह मैं एंटरटेन करती रहूँगी। तो आज मैं जो रेसिपी बनाने जा रही हूँ 2 मिनट में ये आपको चिकन कढ़ाई मिलेगी ज़बरदस्त। और इसमें सबसे पहले आपने क्या करना है, चिकन को आपने धो लेना है। धोने के बाद आपने एक बर्तन लेना है और उसमें आपने चिकन को डाल देना है। उसके बाद आपके पास जो भी आपके किचन में मसाले हैं, आप एक एक चम्मच अपने हस्ब ज़ायक़ा ले लें, ठीक है। बस इन मसालों में मैंने एक चीज़ जो थी वो मैंने जो मुख्तलिफ थी जो डाली थी, वो जायके के लिए मैंने मछली मसाला डाला था, तो वो भी आप एक चम्मच डाल दीजिएगा। बाकी सूखा धनिया, हल्दी, मिर्च, दलीदा मिर्च, ये सारी चीज़ें आप 1 स्पून आप डाल दें अपनी मर्ज़ी से। उसके बाद आपने क्या करना है जी, एक मज़ेदार जो चीज़ आपके पास शायद किचन में मौजूद ना हो लेकिन यहाँ पे मुझे बहुत इजीली अवेलेबल हो जाती है, वो था टोमेटो पेस्ट। वो मैंने 2 चम्मच टोमेटो पेस्ट इसमें डाला। उसके बाद मैंने इसमें जो है तो लहसुन अदरक का पेस्ट डाला। इसके साथ ही मैंने इसमें 2 स्पून जो है दही डाल दिया। आपने भी इसी तरह करना है, 2 चम्मच आपने दही डाल देना है। इसके बाद आपने 2 चम्मच टोमेटो आपके किचन में हो उसको आपने ग्राइंडर कर देना है और उसका भी पेस्ट आपने 2 चम्मच इसमें ऐड कर देना है। फिर आपने इसको अच्छे तरीके से मैरिनेट करना है। मैंने स्पून से कोशिश की लेकिन आपको पता है कि जब तक आपने नमक भी इसमें हस्ब ज़ायक़ा डाल देना है। फिर मैंने इस स्पून से कोशिश की कि इसे मैं मैरिनेट करूं, लेकिन आपको पता है जब तक आप अपने हाथों से काम ना लो काम सही नहीं होगा। जितनी अच्छी मैरिनेशन आप अपने हाथ से करेंगे इतनी किसी चीज़ से नहीं हो सकती। इसके मैंने खटाई के लिए देखिए नींबू भी डाला है, नींबू का इस्तेमाल भी किया। आप भी हस्ब ज़ायक़ा 1 नींबू डाल सकते हैं जिस तरह आपको अच्छा लगे। हमें तो खाना खट्टा मीठा अच्छा लगता है तो हम इसमें नींबू का इस्तेमाल भी करते हैं। व्यूअर्स, ये जो चिकन कढ़ाई है, ज़रूरी नहीं है कि आप इसको चिकन कढ़ाई को मतलब है कि सिर्फ इसी तरह बना सकते हो, आप मीट को भी ऐसे बना सकते हो। मैं ये ऐसी कढ़ाई मिनटों में, कोई भी गेस्ट अगर अचानक आ जाए तो यकीन माने कोई ज़रूरत नहीं है आपको प्याज ब्राउन करते रहें, कोई ज़रूरत नहीं है आपको टमाटर काट के और उसकी जो है मसाले तैयार करते रहें। बस आप इस तरह मैरिनेट करें। उसके बाद कढ़ाई लें, कढ़ाई में आप ज़ीरा डालें। ज़ीरा जब आपका गरम हो जाए, कढ़ाई आपकी अच्छे से गरम हो जाए, फिर आपने क्या करना है जी, चिकन उठाना है और ये चिकन आपने कढ़ाई में तरतीब के साथ रख देना है, ठीक है। बारी बारी आपने सलीके से अपने सारी चीज़ें उठानी है, उठा के तरीके से रखनी है। ख्याल करना है अपने आप को जलाना नहीं है, क्योंकि मैं जल्दी में ऐसा ही करती हूँ। अक्सर मैं खाना बनाते हुए अपने आप को जला देती हूँ और आज भी ऐसे ही हुआ। आज भी मैंने अपनी 2 उंगलियाँ जला दी थी। व्यूअर्स, मैं खाने बहुत अच्छे बनाती हूँ, इंशाल्लाह बहुत अच्छी अच्छी नई रेसिपी आपके साथ शेयर करती रहूँगी। और आपको पता है मेरे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है। और उन बच्चियों के लिए स्पेशली जो टीनेजर्स बच्चियाँ होती हैं और उनको खाना बनाने का बड़ा शौक़ होता है और वो ज़रूर ट्राई करती रहती हैं रोज़ नई नई रेसिपी, तो उनके लिए ये मेरी रेसिपी है कि इसको आप सर्च करें और इसको आप मेरे लिंक पे जाएं और आपने इसको शेयर भी करना है, सब्सक्राइब भी करना है और इसे चेक भी करना है। मेरी तमाम बच्चियों से रिक्वेस्ट है, देखें आप अपने जब तक अपने माँ बाप के घर पे हैं, प्लीज़ अच्छे अच्छे खाने जब बनाती हैं तो अपने माँ बाप को ज़रूर खिलाएं, क्योंकि आपने अगले घरों में भी जाके सबकी खिदमत करनी होती, तो क्यों ना जितना अरसा आप अपने अम्मी अबू के पास हैं तो उनको भी अच्छे अच्छे खाने खिलाएं। ये बात मैंने आपसे तब शेयर की क्योंकि शादी से पहले मैं भी अपने अम्मी अबू को मज़े मज़े के खाने बनाकर खिलाया करती थी। और आज भी जब मैं कोई अच्छा खाना बना रही होती हूँ तो मुझे अपने अम्मी अबू याद आ जाते हैं। तो मुझे बहुत अफसोस भी होता है कि हमारा बहुत टाइम कम पेरेंट्स के साथ स्पेंड होता है और पता ही नहीं चलता कब हम उनसे जुदा हो जाते हैं। तो इसीलिए व्यूअर्स, ये सारी बहनों को और सारी बच्चियों को जो मेरी देख रही हैं, सुन रही हैं, उनके लिए ये कि प्लीज़ अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें। जितना अरसा है अच्छा खाना उन्हें भी बना के खिलाएं, आपको दुआएं भी देंगे और आपके लिए ये सारी आसानियाँ सबसे पहले आपके जज आपके पेरेंट्स होते हैं, वो आपको सिखाते हैं। तो ये देखें मेरी बातों ही बातों में कितने मज़ेदार ज़बरदस्त कढ़ाई तैयार होगी। ये कढ़ाई की खुशबू तो आपको मैं बताऊँ, मैं महसूस कर रही हूँ, आई नो आप लोगों को भी फील कर रहे होंगे कि कितनी ज़बरदस्त कढ़ाई बनी है। रीज़न, आपने खाना बनाते हो इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना है, अपने किचन को, अपनी शेल्फ़ को, अपने चूल्हों को, अपनी हर चीज़ को साफ़ सुथरा रखें, क्योंकि सफाई भी बहुत ज़रूरी है। तो व्यूअर्स, यहीं पे हम अपनी वीडियो का अख्तिताम करेंगे और मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट्स दीजिएगा।